हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। दोस्तों आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्लास 11 के बायोलॉजी के चैप्टर 4 जो कि है एनिमल किंगडम के फर्स्ट लेक्चर के बारे में। दोस्तों चूंकि इस चैप्टर का इंट्रोडक्टरी बहुत छोटा है, पहले इंट्रोडक्टरी जान लेते हैं और उसी में आगे हम लोग स्टार्ट कर देंगे इस चैप्टर को। चलिए दोस्तों, सबसे पहले इस चैप्टर में पढ़ना क्या है इस चीज़ को जान लेते हैं। दोस्तों जैसे कि हम लोगों ने जाना था, प्लांट किंगडम में भी प्लांट बहुत टाइप्स के होते हैं, तो उनको डिफ्रेंशिएट किया जाता है, कैटेगराइज किया जाता है, जिससे समझने में हम लोग को आसानी हो। उसी तरह एनिमल्स भी दोस्तों बहुत टाइप्स के, मिलियंस ऑफ स्पीसीज है एनिमल्स के, जिनको दोस्तों क्लासीफाई करना बहुत मुश्किल होता है। इसी के लिए उनको कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स पे, सिमिलर कैरेक्टरिस्टिक्स पे डिवाइड कर दिया जाता है, जिससे उनका क्लासिफिकेशन ईजी हो जाता है। दोस्तों चलिए इस टॉपिक को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहला टॉपिक है इसमें दोस्तों बेसिक ऑफ क्लासिफिकेशन। अब समझ लेते हैं किसी भी ऑर्गेनिज्म को हम लोग क्लासीफाई करेंगे तो किस किस बेसिस पे उसको क्लासीफाई किया जाएगा। दोस्तों पहला हो गया अरेंजमेंट ऑफ सेल्स, दूसरा बॉडी सिमेट्री, तीसरा नेचर ऑफ सीलोम, चौथा पैटर्न्स ऑफ डाइजेस्टिव सिस्टम, पांचवा पैटर्न्स ऑफ सर्कुलेटरी सिस्टम एंड छठा रिप्रोडक्टिव सिस्टम। दोस्तों सबसे पहले तो ये हो गया किस किस पे डिवाइड। अब इसको स्टार्ट करते हैं लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन से। दोस्तों ऑर्गेनिज्म के 3 लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन होते हैं। फर्स्ट सेलुलर लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन, उसके ऊपर होता है जब बहुत सारे सेल्स मिलते हैं तो टिश्यू बनाते हैं, जिसको हम लोग बोलते हैं टिश्यू लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन। एंड बहुत सारे टिश्यूज मिलके ऑर्गन बनाते हैं, जो अलग अलग फंक्शन सभी ऑर्गन्स को होते हैं, जिसको हम लोग ऑर्गन सिस्टम भी कहते हैं। दोस्तों जो डाइजेस्टिव ऑर्गन सिस्टम में ही दोस्तों डाइजेस्टिव सिस्टम आता है, क्योंकि ऑर्गन सिस्टम सभी टाइप्स के जो फंक्शंस होते हैं ऑर्गन सिस्टम के द्वारा संभाले जाते हैं। तो दोस्तों इसमें जो डाइजेस्टिव सिस्टम होता है वो 2 टाइप्स का होता है। पहला इनकम्प्लीट, दूसरा कंप्लीट। इनकम्प्लीट वैसे होते हैं जैसे कोई ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर सिंगल ओपनिंग है टू द आउटसाइड ऑफ द बॉडी, जो कि आउटसाइड ऑफ द बॉडी से सिर्फ एक सिर्फ एक मीन्स ओपनिंग है, जो कि माउथ और एनस दोनों का काम एक साथ ही करता है। एंड दोस्तों दूसरा है कंप्लीट। दोस्तों इसमें 2 ओपनिंग्स होंगे, माउथ और एनस दोनों का अपना अलग अलग फंक्शन होगा। अब दोस्तों उसी तरह सर्कुलेटरी जो सिस्टम है वो 2 टाइप्स के होते हैं, ओपन टाइप सर्कुलेटरी सिस्टम एंड क्लोज टाइप। ओपन टाइप में दोस्तों जो ब्लड होता है वो हार्ट से सीधा पंप्ड होता है और सेल्स टिश्यूज डायरेक्टली बाथ हो जाते हैं। इसमें कोई वेसल सिस्टम नहीं होता है। एंड क्लोज सिस्टम दोस्तों वेसल सिस्टम होता है, जो ब्लड है वो वेसल्स के थ्रू ट्रांसपोर्ट होता है। दोस्तों वेसल्स भी बहुत अलग अलग डायमीटर्स के होते हैं, एंड डायमीटर्स के अकॉर्डिंग मीन्स उनके मोटाई के थिकनेस के अकॉर्डिंग उनको अलग अलग नाम दिया गया है, जैसे आर्टरीज, वेनस एंड कैपिलरीज। अब इसके आगे बढ़ते हैं दोस्तों। इसके आगे हम लोग आएंगे तो इसके आगे अब है सिमेट्री। तो दोस्तों चलिए सिमेट्री को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों सिमेट्री में 3 टाइप्स होते हैं, एसिमेट्रिकल ऑर्गेनिज्म होते हैं, रेडिकल एंड बायलैट्रिकल सिमेट्री। एसिमेट्रिकल में दोस्तों कोई भी आप प्लेन जब मीन्स कोई भी लाइन अगर आप खींचेंगे उसके सेंटर से, तो जो ऑर्गेनिज्म है वो डिवाइड नहीं होगा इक्वल पार्ट्स में। जबकि रेडिकल में दोस्तों अगर आप उसके सेंटर से या कहीं से भी आप उसको खींच देते हैं, जब लाइन पास करते हैं उसके ऊपर से, तो वो बिल्कुल इक्वल हाफ में बढ़ जाता है। एंड बायलैट्रिकल में जो बॉडी है वो बिल्कुल आइडेंटिकल लेफ्ट एंड राइट हाल्स में बढ़ जाता है, एक ही प्लेन से। अब चलिए दोस्तों डायप्लोस्टिक एंड ट्राइप्लोस्टिक्स के टॉपिक में चलते हैं। ऑर्गेनाइजेशन दोस्तों ट्राइप्लोस्टिक ऑर्गेनाइजेशन, सबसे पहले डायप्लोस्टिक ऑर्गेनाइजेशन को जान लेते हैं क्या होता है। दोस्तों ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके सेल्स हैं उनमें जो एम्ब्रियोनिक लेयर है उसके अंदर जो इंटरनल है वो एक्टोडर्म होगा, एंड जो इंटरनल है वो एंडोडर्म होगा, और एक्टो और एंडोडर्म के बीच में मेसोगेलिया होगा। वैसे ऑर्गेनिज्म को हम लोग वैसे ऑर्गेनाइजेशन को डायप्लोस्टिक ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। एंड अब बात कर लेते हैं ट्राइप्लोस्टिक ऑर्गेनाइजेशन को। दोस्तों ऐसे ऑर्गेनिज्म के सेल में जिनका एम्ब्रियोनिक लेयर है उसमें इंटरनल में दोस्तों एक्टोडर्म होगा, और एक्सटर्नल में एक्टोडर्म होगा और इंटरनल में एंडोडर्म होगा।
और उनके मिडल में मेसोडर्म होगा। जैसे डायप्लोस्टिक में हम लोग जाना मिडल जो है उनके मिडल में मेसोगेलिया होता है, पर ट्राइप्लोब्लास्टिक के मिडल में मेसोडर्म होता है। अब दोस्तों आप इसका फिगर जो है इसको ध्यान से देखिएगा, बढ़िया समझ जाए दोस्तों। जहाँ यहाँ पे देख पा रहे होंगे, यहाँ एक्टोडर्म ऊपर वाला, एंडोडर्म नीचे वाला, ओके, एंड इसके बीच में मेसोगेलिया है। जबकि इसके अंदर आप देखिएगा एंडोडर्म तो नीचे वाला ही है, एक्टोडर्म ऊपर वाला है, बट इसके बीच में मेसोडर्म आ जा रहा है। यहाँ मेसोगेलिया है एंड यहाँ पे मेसोडर्म आ जा रहा है। यही डिफरेंस है दोस्तों डायप्लोब्लास्टिक एंड ट्राइप्लोब्लास्टिक ऑर्गेनाइजेशन में। चलिए दोस्तों अब नीचे चलते हैं एंड देखते हैं सीलोम के बारे में। सीलोम क्या होता है दोस्तों? जो बॉडी कैविटी जो कि मेसोडर्म से लाइंड होती है उसको हम लोग सीलोम बोलते हैं। दोस्तों ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर सीलोम होती है, जो सीलोम को पोजेस करते हैं, उनको सीलोमेट्स कहते हैं। उनका एग्जांपल देख लेते हैं। एनालिड्स, मोल्यूक्स, आर्थ्रोपोड्स, एकोडर्म्स, हेमिकोर्डेट्स एंड कॉर्डेट्स। एंड ऐसे एनिमल्स जिनमें जो सीलोम है पाउचेस के रूप में होता है, उनके एक्टोडर्म और इंडोडर्म के बीच में पाउचेस के रूप में, जैसे आप फिगर नंबर बी देख पा रहे हैं, इनके पाउचेस के इनके मीन्स एक्टोडर्म इंडोडर्म के बीच में पाउचेस जैसे गोल गोल है। इसको दोस्तों स्यूडो सीलोम भी बोलते हैं। स्यूडो मतलब दोस्तों आप जानते ही हैं फॉल्स सीलोम। एंड बहुत ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं जिनके अंदर सीलोम नहीं प्रेजेंट होता है, उनको हम लोग एसीलोमेट कहते हैं। जैसे दोस्तों उनका एग्जाम्पल हो गया प्लाथीमैंथिस। अब जान लेते हैं दोस्तों सेगमेंटेशन के बारे में। दोस्तों presence of several parts with linearly repeated organ मीन्स बहुत सारे, जैसे फॉर एग्जांपल तितली का एग्जांपल लेते हैं। दोस्तों तितली में आप देखे होंगे बटरफ्लाई में कि उनका जो नेक रहता है वहाँ पे ट्रेचिया मीन्स 3-4 लाइनिंग होते हैं उनके गर्दन पे, 4-5 तक लाइनिंग होते हैं उनके गर्दन में। दोस्तों वो बिल्कुल लिनियरली रिपीटेड एक पैटर्न फॉलो करते हैं। इसी को हम लोग मेटामेरिज्म कहते हैं। दोस्तों मीन्स सेगमेंटेशन को ही हम लोग दूसरा रूप में मेटामेरिज्म कहते हैं। दोस्तों फॉल्स सेगमेंटेशन भी होता है जिसको हम लोग स्यूडो मेटामेरिज्म भी कहते हैं। अब जान लेते हैं नोटोकोड के बारे में। दोस्तों आप लोग देखते होंगे एम्ब्रियोनिक जैसे ही डेवलपमेंट होता है तो वहाँ जो बॉडी के डोर्सल साइड में, मतलब बैक के साइड में रॉड लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट हो जाता है। जैसे हम लोग पीछे अपने डोर्सल साइड में टच करेंगे तो वहाँ रॉड लाइक स्ट्रक्चर हम लोग को दिखेगा, बिल्कुल रॉड होगा बीच से, रीढ़ का हड्डी जिसको हम लोग बोलते हैं, उसी को हम लोग दोस्तों नोटोकॉर्ड बोलते हैं। ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट होता है उनको हम लोग कॉर्डेट्स बोलते हैं। एंड ऐसे ऑर्गेनिज्म जिसके अंदर नोटोकॉर्ड प्रेजेंट नहीं होता है, मीन्स एब्सेंट होता है, उनको हम लोग नॉन कॉर्डेट्स बोलते हैं। दोस्तों नॉन कॉर्डेट्स का एग्जाम्पल हो गया पोरीफेरा टू इकाइनोडर्म। दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें। अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछिए, मैं उसका रिप्लाई ज़रूर करूंगा। एंड आपको अगर और भी ऐसी वीडियो चाहिए तो अपडेट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे अगर मैं जब भी नए वीडियोस अपलोड करूंगा उसका नोटिफिकेशन आपके पास चला जाएगा। दोस्तों ये बिल्कुल फ्री है, इसमें आपसे कोई भी चार्ज नहीं लगेगा। तो चलिए दोस्तों अगले लेक्चर में बात करेंगे क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल्स के बारे में। तो आज के लिए बस इतना ही।